दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे-धीरे आवाज़ कम हो चुका है, तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना कि डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं ना, तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना वो 500 गुना तेज़ आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वह सेटिंग कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए फ्रेंड, हम बताते हैं कि आप किस तरीके से आप अपने फ़ोन के आवाज़ को इनक्रेज कर सकते हो बिना कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का इस्तेमाल किए। कोई भी दोस्तों आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का इस्तेमाल नहीं करना है। आप अपने फ़ोन के सेटिंग से आप अपने फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हो। दोस्तों कैसे करना है सब कुछ इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाला हूं। वीडियो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो आइए फ्रेंड, हम बताते हैं किस तरीके से आप अपने फ़ोन के स्पीकर को आवाज़ को इनक्रेज कर पाओगे। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले आपको बताते हैं फर्स्ट सेटिंग के बारे में। आपको अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर आ जाना है। जब आप अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है मीडिया वॉल्यूम। ठीक है, इस मीडिया वॉल्यूम वाले सेटिंग को अपने हिसाब से दोस्तों जितना मन उतना बढ़ा सकते हैं, उतना घटा सकते हैं। यहाँ पे ये पहला सेटिंग कर लेना है। तो उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है वॉल्यूम बटन। यहाँ पे ये 2 नंबर का सेटिंग है दोस्तों। यहाँ पे आपको मीडिया वॉल्यूम पे रखना है। रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो आपको मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक जाना है। ठीक है, उसके बाद बैक जाना है। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग के अंदर आएंगे तो एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एक्सेसिबिलिटी। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है दोस्तों मोनो ऑडियो। देखिए हमारे फ़ोन के अंदर ये सेटिंग ऑन है, क्योंकि दोस्तों अगर ये मोनो ऑडियो वाला सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका फ़ोन का जो आवाज़ है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। जिस तरह से दोस्तों आपका फ़ोन नया में बज रहा था उससे भी तेज़ बजेगा। तो यहाँ पे ये 3 नंबर का सेटिंग कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, बैक जाना है। अब हम आपको 4 नंबर की जो सेटिंग बता रहे हैं दोस्तों उसे ध्यान से देखिएगा। 4 नंबर की सेटिंग करना क्या है दोस्तों, जैसे आप फ़ोन अपना नया लिए थे तो नया में तो फ़ोन का आवाज़ आपका सही से आ रहा था, धीरे धीरे फ़ोन आपका पुराना हो गया तो आपके जो फ़ोन का स्पीकर होता है ना दोस्तों उस वहाँ पे डस्ट कचरा घुस गया है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि जो फ़ोन का स्पीकर है ना दोस्तों, यहाँ पे घर में आपका सुई होगा या अल्पिन होगा, उससे यहाँ पे ये कचरा को साफ कर देना है। देखिए इस तरीके से इस हॉल में लगा के डस्ट कचरा जो भी होगा यहाँ पे साफ कर देना है। जब यहाँ पे आप साफ कर देंगे तो आपका फ़ोन का जो आवाज़ है ना वो 100 गुना तेज हो जाएगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, 100 गुना वो आपका फ़ोन का जो आवाज़ है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो आई होप दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे, हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो में।